श्री राधा कृष्णाय नमो नमः। सर्वप्रथम मैं भगवान श्री राधा कृष्ण के चरण कमलों की वंदना करता हूँ। आप सभी भक्तजनों को भी सादर नमस्कार करता हूँ। श्री बिल्लव मंगल जी द्वारा रचित काव्य ग्रंथ श्री कृष्ण कर्णामृत के अब तक के 88 श्लोकों के भावार्थ और पदार्थ का हम श्रवण कर चुके हैं। आज की कथा के माध्यम से हम इसके बाकी के श्लोकों और पदार्थ का श्रवण करने वाले हैं और फिर इस काव्य ग्रंथ की संपन्नता हो जाएगी। मैं ठाकुर श्री बिल्लव मंगल जी को शत शत नमन करता हूँ। आज के सुंदर श्लोकों के पदार्थ और भावार्थ इस प्रकार से हैं। है विचित्र तेरे चरणाम्बुज, महाविचित्र नयन इंदिवर, अद्भुत तेरा वदन कंज है, काय कंज तेरा विचित्रतर। उस श्री कृष्ण का यह दृश्यमान वही अनिर्वचनीय अथवा दृष्टपूर्व चरणारविंद विचित्र है। उसके यह वही नयनारविंद भी विचित्र है। उसका यह वही वदनारविंद भी विचित्र है। उसका यह वही शरीर भी विचित्र है। अखिल भुवन कुलकातु भूषण, जलधि सुतास्तन का श्रृंगार, गोपीहार लता मरकत मणि, तुझको नमस्कार बहुबार। व्रजांगनाओं की हारलता में मरकत मणि रूप नायक श्री कृष्ण को मैं प्रणाम करता हूँ, जो अखिल ब्रह्मांड के एक ही भूषण है और जिसने सागर तन्या, लक्ष्मी अथवा राधा के स्तनों को अलंकृत कर रखा है। रति विग्रह रस जो राधा के केश ग्रह से विकसाया है, खंडित कर श्रृंगार प्रसाधन मंजू मनोहरता लाया है। इसके रम्य कपोल मुकुर पर स्वेद बिंदु नर्तन करते हैं, किसी अनिर्वचनीय तत्व का कृष्णदेव सर्जन करते हैं। यह देव क्रीड़ा परायण श्री कृष्ण कुछ गूथ रहे हैं। इनके मंजुल शोभा कांता राधा के केश पकड़ने की रति कला में प्राप्त होने वाली शोभा से और कांता के खंडित अंग राग के टुकड़ों से अभिरंजित है। उनके दर्पण के समान स्वच्छ गंडस्थल पर पसीने की बूंदें झिलमिला रही हैं। इस विभू का विग्रह मधुर मधुर, मधुराति मधुर वदनाम इंदु, सर्वाधिक मधुर आह इसका मधुमेघ भरा मुस्कान बिंदु। इस विभु श्री कृष्ण का मधुर भी शरीर और मधुर है। इसका मधुर वदन मधुराति मधुर है। इसका मुग्ध गंध युक्त मृदु स्मित महामधुर होने पर भी और भी मधुर है। श्रृंगार रस सार सर्वस्व जो है, शिखि पिच से शीश अपना सजाया, नराकार आधार जग का निराला, इसी को निजाधार मैंने बनाया। समस्त भुवनों के आश्रय श्री कृष्ण का मैं आश्रय लेता हूँ, जो श्रृंगार रस के सर्वस्व हैं, जिन्होंने मोरपंख का भूषण धारण कर रखा है और जिन्होंने पुरुष के आकार को ग्रहण कर रखा है। गोपी भाव भरे उपनिषद समूह विचारे, जबकि निष्दर्शन हेतु ध्यान धर तेरा हारे। वही आज हो रहा अतिथि मेरे नयनों का, कैसा है तू कृपा कल्पतरु तुक्ष जनों का। हे स्वामी, सुंदर ज्ञान दृष्टि वाले हजारों उपनिषद भी आज तक कभी भी एक बार उदाहरण देने के लिए हृदय में भी आपको नहीं देख पाते। वही आप मेरे इन आँखों के सामने चिरकाल तक सन्निहित है। यह किस कृपा का फल है। केशव, कैसी कांति तुम्हारे इंदु वदन की, कैसी वेश विभूति ना सीमा जहाँ वचन की। इनका रसस्वाद तुम करो या कि व्रज सारा, संजलि नमस्कार भर का अधिकार हमारा। हे केशव श्री कृष्ण, तुम्हारे मुखचंद्र की यह कांति अत्यंत ही अनोखी है। तुम्हारा यह वेश भी अनोखा है। दोनों ही वाणी के विषय नहीं बन सकते। यह अनिर्वचनीय कांति और यह वेश आपके द्वारा ही आस्वाद का विषय बनने योग्य है। मैं तो आपको हाथ जोड़ता हूँ और बार बार अनेक बार प्रणाम करता हूँ। तेरे मुखेंदु से पराभूत हो सुधा निकर, 10 रूपों से तेरे पदनख में गया निखर। पा गया अत्यधिक इसी भांति सौंदर्य सार, कैसा असीम है तेरी करुणा का प्रसार। हे देव श्री कृष्ण, तुम्हारे मुखचंद्र से पराजित यह चंद्रमा 10 प्रकार से तुम्हारे चरणों में गिर प्रकार अधिक शोभा को प्राप्त करता है
अहो तुम्हारी करुणा का कितना विलास है। कैसे अम्बुज हो सकता है तेरे शशि मुख का उपमान। पर्वकाल भी इंदुकला भी कभी न इसके हुए समान। तब फिर ऐसा और कौन है जो भुवनेक कांत मुरलीधर तेरे इस पंकज मयंग विजय मुख का समता को तत्पर। हे श्री कृष्ण, तुम्हारा यह वाणी से अनिर्वचनीय मुख कमल के तुल्य तो कभी नहीं हो सका। पर्व पर्व में सौभाग्यवान चंद्रमा के तुल्य भी नहीं हो सका। तब क्या कहूँ, समस्त भुवनों के एकांत मुरली मनोहर तुम्हारा मुख क्या अन्यत्र कहीं और है जिससे तुम्हारे मुख की तुलना हो सके। पहले कवियों ने जिसे न कभी निहारा, सुनना चाहो तो सुनो विचार हमारा। जिससे होता तेरे मुख का निराजन, शशिदीप उसी क्रमधुर का करता वंदन। हे श्री कृष्ण, यदि सुनना चाहते हो तो ध्यान से सुनो। जो प्राचीन अद्भुत कवियों ने किंचित मात्र भी नहीं देखा है। आपके मुख चंद्र के लिए यह प्राकृत चंद्रदीप आरती करने की परिपाटी के लिए चिरकाल से योग्य है। जो अखंड उज्ज्वल रस का आनंद महानाद लहराती है और विखंडित रसांतरों को तदाकर करती जाती है, जिससे शिष्ट सुधा सागर का अनुदिन होता अभिवर्धन। जय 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 तेरी शीतल मुस्काने ये त्रैताप निकंदन। हे श्री कृष्ण, तुम्हारे इन शीतल स्मित की जय हो। इन स्मितों ने आनंद के अखंड रस प्रवाह द्वारा अनन्याय समस्त रसों को खंडित कर दिया है और ये निरगल अमृत के समुद्र को प्रवाहित करते रहते हैं। चाहे कितने ही सहस्त्र हो रसोपासना के संग्राहक, या कितने ही हो कमनीय भाव परिमल प्रदेश के शासक। हे देव श्री कृष्ण, कुछ सहस्त्र सरलता के भार को वहन करने में धुरीण है तो हो, कुछ सहस्त्र कमनीयता के परिमल असाधारण गुण के स्वराज उत्कर्ष में बद्धव्रत हैं तो हो। हम इस विषय में कोई विवाद नहीं करते और आपको प्रिय लगने वाले वचन भी नहीं कहते। जो सत्य है वही कहते हैं कि रमणीयता की परिणति ने आप में ही अवधि को प्राप्त किया है। एक चपल व रागवती मधुराती रमणी गोपलली, लोकलाज को दे तिलांजलि जो कि आपकी ओर चली। और दूसरा मेरी चपल गिरा का यह सविलास सृजन, पाकर तुम्हें कृतार्थ हो गया दोनों का चंचल जीवन। हे श्री कृष्ण, यह बिल्कुल ठीक ठिकाने की बात है कि तुम्हारे प्राप्त हो जाने से माधुर्य को बिखेरने वाली मेरे जैसे व्यक्तियों की वाणी तत्काल अपने चंचल जन्म की सफलता को धारण कर रही है। काम ने नम्र तथा लज्जा के त्याग से चंचल गोपंगनाएं भी अपना जन्म सफल मानती हैं। काम मद में समृद्ध विशिष्ट गति भी अपना प्राकट्य सफल मानती है और आपकी समर चापल्यवती कोई आश्चर्यमयी माधुरी भी अपना प्राकट्य सफल समझती है। वही आप त्रिभुवन व्यापी हैं, वही पद्मनि प्राणाधार। ब्रह्मा जैसा पुत्र आपका वैसा ही विचित्र है मार। देव और देवेश आपके ही परिवार कहे जाते, फिर भी रास रसिक की लीलाएं भी हम अद्भुत पाते। हे विभु श्री कृष्ण, भुवन ही आपका घर है, लक्ष्मी ही आपकी विलासिनी स्त्री है, ब्रह्मा और कामदेव आपके पुत्र हैं, इंद्र आदि देवता आपके परिचर हैं। फिर भी आपका यह गोपाल कृष्ण चरित बहुत विचित्र है। जयदेव तुम्हारी आभा से भर रहा भुवन, तुम त्रिभुवन के सौभाग्य तिलक सौंदर्य सदन। जय व्रजांगना रति रंग घटा उमड़ी आती, तब विभ्रम लता तुम्हारे मुख पर लहराती। यह देव श्री कृष्ण जिए, अर्थात श्री कृष्ण का ही यह सबसे उत्कृष्ट स्वरूप मेरे नेत्रों के सामने प्रकट रहे। इस स्वरूप का विलास व्रजंगनाओं के शुद्ध अर्णंग क्रीड़ा से पोषित है और यही स्वरूप त्रिलोकी नायिका के सौभाग्य का सूचक कस्तूरी का मकराकृत तिलक है। तूने मुझको प्रेम दिया, काम दिया है, ज्ञान दिया है, वैभव का विश्राम दिया है। तू जीवन है, तू जीवन का एक सहारा, जीवन के अधिदेव न कोई और सहारा। हे देव श्री कृष्ण,
तुम ही मुझे प्रीति देने वाले हो। तुम ही मुझे काम शुद्ध मधुर रति देने वाले हो। तुम ही मुझे ज्ञान देने वाले गुरु हो और तुम ही मुझे वैभव देने वाले हो। तुम ही मुझे ज्ञान देने वाले गुरु हो और तुम ही मुझे वैभव देने वाले हो। तुम ही मुझे जीवन देने वाले हो। तुम ही मेरे जीवन का हेतु हो। तुम ही मेरे इष्ट देवता हो। अन्य कोई भी इस प्रकार का नहीं है। तेरे वैभव के वर्णन में मेरी वाणी का विकास हो। शब्द शब्द में वर्ण वर्ण में महामधुरता का विलास हो। हे श्री कृष्ण, तुम्हारे रूप तथा लावण्य के वैभव किशोर लीला में हमारी वाण्या माधुर्य के साथ बढ़ती रहे। तुम्हारा शैशव बाल लीला में हमारा चिंतन चंचलता से बढ़ता रहे। रसिक भक्त करते हैं तेरे जिस चरितामृत रस का पान। बाल केली के अतिशय चंचल, युवा केली राधा रसदान। वेणु गीत से मधुरीकृत मुख, पट पंकज के माधुर्य विलास। करे निरंतर इस अंतर में वे सब केली कदम्ब रास। हे श्री कृष्ण, मेरे हृदय में वे समस्त लीलाएं धारा प्रवाह रूप में बहती रहे जिसका मैंने अभी तक वर्णन किया है। और धन्य आत्माएं की जिह्वा द्वारा जो जो तुम्हारे चरितामृत आस्वाद हैं वे भी मेरे हृदय में बहती रहे। अथवा राधा को रोकने में उन्मुख जो तुम्हारी बाल चापल्य से मिश्रित लीलाएं हैं, अथवा तुम्हारे मुखारविंद पर विभावित मुरली के गीत की गीतियां से ओतप्रोत लीलाएं हैं, वे सब मेरे हृदय में बहती रहे। हे भगवान, तेरे प्रति जन में कब होती है दृढ़ भक्ति उदय, तो दिव्य किशोर मूर्ति फल को वह पा ही लेता है निश्चय। हे भगवान, यदि तुम्हारे में भाग्य से अत्यंत दृढ़ भक्ति उत्पन्न हो जाए तो तुम्हारे दिव्य किशोर मूर्ति स्वतः फलित हो जाती है। मुक्ति स्वयं हाथ जोड़कर सेवा करने लगती है और धर्म, अर्थ तथा काम हमारी सेवा के अवसर की प्रतीक्षा करते रहते हैं। हे देव, आप तीनों लोकों के मंगलकारी हैं। हे देव, आपके दिव्य नाम की हम बलिहारी हैं। हे देव, नयन मन और श्रवण को आप सुधारक हैं। हे देव देव, यह कृष्ण देव प्राणों के पारस है। हे देव, तुम्हारी जय हो। हे देव, तुम्हारी जय हो। हे देव, तुम्हारी जय हो। तुम्हारा नाम दिव्य है और त्रिभुवन में मंगल करने वाला है। हे देव, हे कृष्ण देव, तुम्हारी जय हो। जय हो, जय हो। तुम कान, मन तथा आँखों के लिए अमृत के अवतार हो। शुभंकृत हष्ट वृष्टि का जो आवेश उसी से आविर्भूत, अतिशय चापल से आभूषित भावों के भासित प्राभूत। गोकुल का सौभाग्य तिलक, मन का वाणी का आगम अपार। तेजपुंज माधुर सिंधु है नमस्कार तुमको 100 बार। इस अनिर्वचनीय ज्योति स्वरूप तुमको मैं प्रणाम करता हूँ, जो ज्योति मन तथा वाणी से निरूपण नहीं करने योग्य माधुर्य का महासागर है, जो ज्योति संपत्ति से युक्त गोकुल का अलंकार है और जो ज्योति अतिशय हर्ष की वर्षा से अभिभूत आवेश में प्रकट होने वाली प्रचुर चंचलता से विभूषित पुण्यात्माओं के भावयुक्त अंतकरण में प्रकाशित होती है। नीवी दामोदर सशोस्तम का जाया, ईशान देव के चरणों में पद लाया। लीला शुक मेरा नाम रचा कर्णामृत, हो युग युग तक इसका प्रवाह निर्बाधित। हे देव श्री कृष्ण, मुझ लीला शुक द्वारा विरचित यह श्री कृष्ण कर्णामृत सैकड़ों कल्पों तक निरंतर प्रवाहित होता रहे। ईशान देव गुरु के चरण ही मेरे आभरण है और प्रेम धन ही रज्जु से विभूषित श्री कृष्ण की सुस्थिर कीर्ति के गुच्छों से मेरा उद्भव हुआ है। कृष्ण कथा रस सौरभ संग्रह के जो है अभ्यासी, भागवंत कन उन कर्ण कोहर के हेतु सुधा की राशि। व्रज वनिताओं के मन में नैनों में जो छाए, उस कृष्ण के कर्णामृत को आज बहा कर लाए।
अहो, मेरी वाणी का विलास श्री कृष्ण का कर्णामृत बन गया है, जो श्री कृष्ण वृंदावन की रमणियों के मन तथा नेत्रों में डूबे हुए यह कर्णामृत उन धन्य पुण्यात्माओं के कानों में बार बार प्रवेश करके अमृत की वर्षा कर रहा है। जो धन्य पुण्यात्मा अत्यंत सरस तथा धीरे धीरे भाषण की परंपरा के विलासानंद का अभ्यास करने वाले हैं। अनुकंपा से दुगने विकसित लोचन युगम तुम्हारे, और तुम्हारी वंशी ध्वनि की कर कर याद मुरारे। जब जब मेरी प्यासी आंखें जहाँ कहीं भी जाए, वहाँ आपके ही वैभव के भव्य रूप को पाए। हे श्री कृष्ण, जहाँ जहाँ मेरी दृष्टि जाए, वहीं वहीं आपका ही वैभव स्फुरित होता रहे। सरस मुरलीनाथ के अमृत से और अनुग्रह से द्विगुणित विशाल लोचनों से तुम्हारा यह वैभव मेरा हमेशा स्मरण करता रहे। इस प्रकार से अति ही सुंदर दिव्य ग्रंथ श्री कृष्ण कर्णामृत की आज संपन्नता होती है। मैं लीला श्री बिल्लभ मंगल जी के चरणों में शत शत हो दंडवत प्रणाम करता हूँ, और आप सभी भक्तजनों को भी सादर नमस्कार करता हूँ कि आपने अपना बहुमूल्य समय दिया और इस ग्रंथ को श्रवण किया। त्रुटियों के लिए क्षमा प्रार्थी हूँ। सुनने के लिए और अपना बहुमूल्य समय देने के लिए आप सभी को धन्यवाद। श्री राधा कृष्णाय नमो नमः। नमो नमः।